अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपको एक बुर्के की जाली बनाने का तरीका दिखाऊंगी। पहले एम्ब्रॉयडरी की जाती है, फिर उसमें कावे की मदद से सुराख किए जाते हैं। अक्सर हमारी मदरी बहनें इस टाइप के बुर्के पहनती हैं, उन्हें आइडिया हो जाए किस तरह से एम्ब्रॉयडरी के जो जाली होती है वो किस तरह से बनती है। अब आप देख सकती हैं, इसको जाली बनाने के लिए हमने एक कावे को इस्तेमाल करना है। पहले आप कावे को अच्छे से गर्म कर लें। ये देखें व्यूअर्स, इसमें चंद आपके लिए खाने हमने छोड़े हैं ताकि आपको सुराख करना दिखाएं। जी, थोड़ा सा ऊपर करें इसको। ये देखें व्यूअर्स, इस तरीके से काव्य से आप जाली बना सकते हैं। बहुत इजी मेथड है। अगर आपने अपने घर में भी कोई एम्ब्रॉयडरी करनी हो और जाली बनानी हो तो आप इस तरह से काव्य की मदद से जाली बना सकती हैं। व्यूअर्स, ये छोटी छोटी सी टिप्स और ट्रिक आपको देना हमारा मकसद ये होता है कि आपको आइडियाज़ और टिप्स मिल जाएं और आप इस तरह एम्ब्रॉयडरी कर कर अपने प्यारे प्यारे ड्रेसेस में इस तरह की जाली बना लें। ये देखें व्यूअर्स, अब ये जाली मुकम्मल है। ये हमारी रोंग साइड थी, रोंग साइड से आपने काव्य की मदद से सुराख करनी है। मैं आपको राइट साइड दिखाती हूँ। ये देखें व्यूअर्स, ये राइट साइड है। पहले हमने एम्ब्रॉयडरी कर ली थी इस तरीके से डिज़ाइनिंग के तौर पर। बाद में जब हमने काव्य की मदद से इससे रिंग किए तो ये नीट से हो गए। आपने हमेशा रोंग साइड से इसको काव्य की मदद से ऐसे यानी कि रिंग बनानी है। तो व्यूअर्स, ये रेडी होने के बाद बहुत ही नीट वर्क हुआ है। अब मैं आपको इसका नीचे का दामन भी दिखाती हूँ जो सेम इसी ट्रिक से रेडी किया है। ये देखें व्यूअर्स, ये तमाम आपने जो बुर्के का जिसे अबाया भी कहते हैं उसका दामन है। बहुत ही बड़ा दामन है, इसकी विड्थ बहुत ज़्यादा है। ये टोटल हमने इसी ट्रिक से पहले एम्ब्रॉयडरी करवा ली है, फिर इसमें काव्य की मदद से जाली बनाई है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये आइडिया अच्छा लगा होगा। वैसे आप ये घरों में भी इस तरह से हाथ की मदद से जाली बनाएं, फिर उसके बाद आप इस तरह काव्य की मदद से रिंग कर लें। इससे ये एप्लिक वर्क बन जाएगी। अब आप देख सकते हैं ये कितनी खूबसूरत एप्लिक वर्क भी कह सकते हैं इसे आप। व्यूअर्स, इसे जाली वर्क कहते हैं। सॉरी, मैंने एप्लिक वर्क बोल दिया। तो आपसे गुजारिश है, कभी कभी हम मार्केट में जाकर जब ऑनलाइन शॉप वीडियो बनाते हैं तो लफ्ज़ थोड़े से हमारे से गलत हो जाते हैं रश की वजह से। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आइडिया भी, अगर आपको आइडिया अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और दुआओं में ज़रूर याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।